वो है जो देती है मुझे छाया और दिलाती है गर्मी में राहत पर छाता। इसके होने से हवा में बदलाव आ जाता और बारिश का बादल भी मानो साथ आ जाता। उसके पास जाते ही चिड़ियों की चहकने की आवाज सुनाई देती जो मुश्किल दिन में भी मन को शांत कर देती। वो करती है हम मेरा हमेशा ख्याल और माँ की तरह खिलाती है मुझे फल बेशुमार। ये कोई लड़की नहीं पर फिर भी है मुझे प्यार। ये कोई लड़की नहीं पर फिर भी है मुझे प्यार क्योंकि ये पेड़ है जो देती है गुलदस्ते में फूलों की वर्षा। तो ये आपको सुन के तो पता लग ही गया होगा कि मैं सिंगल हूँ। ये थे उन कॉलेज के दिनों की बात जहाँ यादें बन जाती है सबकी बेशुमार। जिसे जीते तो सारे हैं सिर्फ एक बार पर याद करते हैं उसे जिंदगी भर सौ सौ बार। ऐसी ही एक याद मेरी भी पड़ी जिसने बताया कि हार्ट इज मोर देन जस्ट योर पॉकेट मनी क्योंकि मिल जाती है जिंदगी में कभी ऐसी भी घड़ी जो रोज चाहे चलते समय की घड़ी। मैं तो रोज की तरह उस दिन भी कॉलेज आया था पर वो दिन मैगी सॉस की तरह इस डिफरेंट में था क्योंकि आज मुझे पहली बार किसी डिफरेंट डे पे किया था और मेरा हाथ पहली बार वापस वेट करते हुए फ्रीज हुआ था। यूं तो थी वो मेरे ही ईयर की पर आलम ये था हमारी कोई बात नहीं हुई। ये वेव धीरे धीरे रोज होने लगी और स्माइल भी फेस पे दोनों के आने लगी। स्माइल कब बातों में बदल गई पता नहीं चला और वो मेरे लिए इतनी खास कब हो गई पता नहीं चला। उसको मिलके मेरा दिल इतना मंत्रमुग्ध हो चलता कि कब उसने मेरे सपनों को हाईजैक कर लिया पता नहीं क्या। पर आज भी मैं यहाँ खड़ा आप सबके सामने एक छड़ा हूँ। जिसका कारण अब मैं कुछ इंग्लिश की लाइन में बयां करने लगा। That she is more than a girl next door, or she is more than just a beauty in a TV show. Her hypnotizing eyes would make one step over into a deepness more than a Caspian sea can proffer. With a heart of a giant and personality of a star, she is the one who takes care of everyone as part. She is the reason why I blush on hearing any name similar to hers. There are two words which I always wanted to tell, that she is like the water in the summer earth, and that she is the one with whom I want to roam, and that she is the special one with whom I always want to propose. But whenever I met her, I couldn't speak up, for there was a fear of losing her. Maybe someday, somehow, I could tell her the words which my mom did not speak up. The words which my mom did not speak up.